ये गाड़ी है जब हम स्टार्ट करते हैं तो कड़कड़ाहट बहुत है, इसमें है कड़कड़ाहट की आवाज़ आ रही है। तो हम इसको चेक करते हैं इंजेक्टर कोडिंग। हम चेक करेंगे इंजेक्टर कोडिंग। तो क्या देख रहे हैं इसमें जो ECU है, जो कंप्यूटर है इसका, वो उसका जो इसमें नंबर बता रहा है वो नंबर जो इंजेक्टरों में जो ये नंबर दिखा रहा है, क्या दोनों का सेम है या कि फ़र्क है। तो हम चेक करेंगे, स्कैनर से हम चेक करते हैं पहले। तो उधर हम लगा लिए हैं, स्विच ऑन कर लिए हैं। तो पहले हम इसको देखेंगे, जाएंगे स्पेशल फंक्शन में, फिर जाएंगे इंजेक्टर कोडिंग में, फिर जाएंगे हम हुंडई में, फिर इसको हम देखते हैं मैनुअल में जाएंगे, मैनुअल नहीं जाएंगे, ऑटोमेटिक में जाएंगे। ऑटोमेटिक जाके ये यस करेंगे, फिर इंजेक्टर स्पेसिफिक डाटा में जाएंगे, फिर ओके करेंगे। फिर अब यहाँ चेक करते हैं, देखिए इंजेक्टर 1 जो दिखा रहा है BAAK555A, ये नंबर दिखा रहा है। इसमें देखिए ये नंबर की फ़र्क है। ये इसमें नंबर जो दिखा रहा है B2HLA1B। इसी तरह दूसरा नंबर चेक करेंगे, दूसरा नंबर में दिखा रहा है DCA5HSE। इसमें दिखा रहा है UA1LSF, ये दूसरा नंबर इसमें भी अलग दिखा रहा है। हम फिर तीसरा नंबर इंजेक्टर देखेंगे तो इसमें दिखा रहा है EBUNHNH। इसमें दिखा रहा है D2TCF1D। चौथा नंबर चेक करेंगे, इंजेक्टर नंबर 4 DBKSEIE। इसमें दिखा रहा है DI2EA1B, यानी सब में फ़र्क बता रहा है। हम इसको सब सेम से मिलाएंगे। तो क्या करते हैं, इंजेक्टर नंबर 1 को हम पहले यहाँ से इसको हटाते हैं। नंबर बताओ। HL B2, उसके बाद HL, उसके बाद क्या है, HL के बाद HL, B2HL A, उसके बाद E के बाद है IB। अब उसके बाद हम चेक करेंगे, दूसरा नंबर देखेंगे, UA1LSF। तीसरा नंबर देखेंगे D2T CF1D। चौथा नंबर देखेंगे D1 2E1B। अब इसको हम क्या करेंगे, सेव करेंगे। अब ओके करेंगे इसको हम यहाँ से।
अब देखिए इसको हम ओके करते हैं, तो देखिए ये ओके किए, ठीक है। अभी हम इसका पूरा सेम अभी हो गया है, ठीक है। फिर इसको ओके और करके देख लेते हैं। ये देखिए अब जो हम नंबर इसमें मिलाए हैं B2HA सारा सेम नंबर वही आ गया अभी इसमें, ठीक है। अब फिर हम इसको अभी स्टार्ट करके देखते हैं इसको, ठीक है। ये को चेक कर लेते हैं, देखिए वही नंबर है। तो इसको हम एक बैक करेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे अभी। अब फिर इसका आवाज़ देखते हैं। देखिए जो पहले कड़कड़ाहट थी अभी वो कितना स्मूथ हो गया। अभी सेम इंजेक्टर हमने कोडिंग कर दिया, अभी एकदम अभी बढ़िया हो गया, ठीक है। अभी इसको हम चला कर देखेंगे। हाँ, इसको हमने बना देखिए इसको हमने बनाया, और अभी इसमें पिकअप इतना अच्छा आया है, इसमें आवाज़ भी बढ़िया है। कोडिंग इंजेक्टर कोडिंग भी कर दिया, EGR भी साफ़ कर दिया, और पूरा फुल सर्विसिंग ब्रेक सब हो गया काम। क्लच प्लेट भी नया चेंज हो गया इसमें। अगर गाड़ी में इतना अच्छा पिकअप आ गया है, पैर उस पर थोड़ा रखते हैं एकदम पूरा गाड़ी बहुत तेज़ भाग रही है, बहुत ज़्यादा अच्छा पिकअप ले रही है। ऐसा है अभी देख थोड़ा दबाते हैं 120 पकड़ लेता है अभी, ठीक है। पहले इसमें पिकअप का परेशानी था, और गाड़ी में बहुत आवाज़ कर रहा था। इंजेक्टर भी इसका कोडिंग भी सही नहीं था, EGR भी इसका पूरा चोकअप था। अब सब होने के बाद अभी इसका इंजन का आवाज़ भी चेंज हो गया है, और अभी क्या नाम है ये पिकअप को सब बढ़िया हो गया। अभी माइलेज भी इनका बढ़ जाएगा अभी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों को ये हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और आपका एक लाइक मुझे बहुत हौसला बढ़ाता है, और मुझे खुशी होगी कि आप कमेंट करेंगे, ठीक है। थैंक यू, शुक्रिया।